हेलो जी, वेलकम बैक। स्वागत है आज की वीडियो में। तो कुछ दिन से चल रहा ना कि हमारा वीडियोस बहुत लंबे लंबे ब्रेक के बाद आ रही हैं। रीज़न बीइंग वो पीछे बैठी है, वो आराम से अपना दूध पी रही है। तो यही रीज़न है। इसके चक्कर में होता है रातें हमारी, तो रातों दिन तो हमारा सेम ही चीज़ें हो गई है। कोई स्केड्यूल नहीं है, हमारा टाइम बिल्कुल नहीं मिल पा रहा। फुल टाइम आई मीन ये इसने लगा रखा है, अपने को बिजी कर रखा है, तो टाइम नहीं मिलता कुछ शूट करने के लिए। अब आज बारी है मैडम के हियरिंग टेस्ट की। बस अब वहीं की तैयारी हो रही है। उन्होंने बोला कि अब हियरिंग टेस्ट पे आओ तो बच्चा सोता होना चाहिए, तो इसलिए अब इसको हम खूब खिला पिला रहे हैं ताकि पेट फुल हो इसका, तो ये थोड़ा बेहोशी में रहे। उन्होंने बोला कि भाई यहाँ पे आओ, कार सीट के अंदर ही लेके आओ, क्योंकि कार सीट में बच्चा मोस्टली सो ही रहा होता है। तो बस वो अपना टेस्ट वेस्ट करेंगे, उसके बाद फिर हम वहाँ से निकल सकते हैं। होपफुली ये जागे ना बीच में और टेस्ट करने दे। बस अब उसी तैयारी हो रही है, अब निकलने की, इसलिए उसको पूरा रेडी कर रहे हैं। अपना कहते हैं बैग रेडी हो गया, डायपर बैग। उधर मैडम रेडी है। मेरे सिर पर देखो नहा नू ली है, बट यही है, उन्होंने कहा है, पूरी इंस्ट्रक्शन लिखी है कि अगर बच्चा सोता नहीं हुआ तो फिर हम दोबारा पोस्टपोन कर देंगे, या फिर बच्चे को सुला के लेके आओ, बॉटल लेके आओ, ये सारा कुछ लेके आओ कि उनको बच्चा सोता हुआ चाहिए। अब मुझे यही डर है कि वहां जाके ये उठ ना जाए, बट होपफुली कार सीट में तो पड़ी रहेगी। और मैं एक और चीज लेके आई हूँ सनी, ये वाला, इसका हमें बेबी शावर पे पड़ा था, तो आई थिंक इट्स टाइम टू यूज दिस टमी टाइम के लिए। इसकी वो अम्बिकल कॉर्ड फॉल कर गई है, तो अब इसको टमी पे बैठाने का वो आ गया, बट इसको असेंबल करना है, आगे करेंगे। ठीक है, ये काम आ गया नहीं, अभी फिलहाल निकलते हैं। हाँ, बाकी इसको मैंने सारा रेडी कर दिया है, डायपी चेंज हो गया है, कपड़े पहन लिए, सारा रेडी है। बस रिश्वत ही दे रही है थोड़ी सी, डोज ऑफ करने, बाकी तो बाय बाय करनी है, इन कार सीट पहन दे मैं। चलो तुसी बाकी सारा रख लेना। या उठता नहीं, आज तो सही है, दरवाजा बन गया ना। हाँ। ये तो हो गई थी। जो हमें ईमेल आई है उस पर तो लिखा है 15 मिनट का टेस्ट होगा और वो कार सीट के अंदर ही कर देंगे। और कोई बच्चे के कानों पे कोई कैप वगैरह या कोई मफिन कहता मैं मफलर्स टाइप कुछ नहीं डालना, और कोई क्रीम वगैरह, स्ट्रॉन्ग लोशन वगैरह कुछ नहीं लगा के लेके आना। अब देखते हैं क्या करते हैं 15 मिनट में टेस्ट। वैसे तो हमने घर पे टेस्ट किया है जब भी कोई बर्तन गिरता है, कोई विसल कुकर की बजती है तो ये उठ जाती है। देसी हाउस होल्ड में विसल ही चल रही कुकर दी बट लेट्स सी, होपफुली सही रहे सारा कुछ। So that was quick. और बेबी पास हो गया हाँ, बेबी पास हो गया, लगा के दे दिया, चेक में लगा दिया। कहता है यार जो भी डॉक्टर होगा इसका पीडियाट्रिशियन उसको दे देना, वो आगे फिर उनके लिए ही है, बेसिकली रिकॉर्ड के लिए। सही था। अंदर जैसे ही इसको रखा ना वहाँ पे टेबल पे शुरू हो गई थी इसकी तो वो जो अंदर लेडी कर रही थी, वो सीट ऐसे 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 हिलाई, थोड़ी शांत हुई। तो उन्होंने कुछ नहीं किया, उन्होंने बस एक मशीन थी उनके पास, पहले एक कान में एक लगाई मशीन। कहते हैं इसमें से कुछ साउंड निकलेगा, कान या कोई वाइब्रेशन होगी, तो जो मशीन है वो वाइब्रेशंस को नोट करेगी, उसके बेस से बताएगी कान सही है नहीं है। तो पहले उसने एक कान में किया, फिर दूसरे में किया, कहती है सब ठीक है। एक पे पास आ गया था और दूसरे पे जब करने लगी और बाय बाय करने लग गई, राइट, तो मैंने इसको हिलाया, रॉक किया, चुप करी, और उसमें पहले आ गया कि टेस्ट इनकम्प्लीट। मेरा दिल करना शुरू हो गया, मैं क्या ही हो गया। फिर दोबारा किया, फिर आ गया पास। चलो मैं कर ऑल गुड। वो तो हमें पता ही था, इसकी हियरिंग का थोड़ा सा भी वो हो जाती है, अलर्ट हो जाती है आवाज से, बट चलो इट्स गुड न्यूज, बेबी साडा हियरिंग टेस्ट पास कर गया। चलो वेरी गुड। सनी, ऑल द कलर्स कितने सोने आए हुए हैं। ओह यार, हमें था कि भाई थोड़े फॉल्स कलर जाएंगे देखने दाखने, कहीं पे इधर उधर घूमेंगे, थोड़ा किसी का आसपास किसी नेशनल पार्क में जाके आएंगे। एटन्यू में बहुत प्यारा नेशनल पार्क है, वहाँ पे काफी अच्छे कलर्स आते हैं, फोटो खींच लेंगे। पर मैडम अलाउ नहीं करती मैडम कहती है सर फिलहाल मेरी फोटोज खींचो
और किसी की नहीं, मेरे पे ध्यान दो बस, और किसी चीज पे ध्यान नहीं देना। फॉलो हो गया पहाड़ में। घर बैठो, मेरी सेवा करो, मेरी रिकॉर्डिंग करो, वो ये कहती है। तो इसलिए फिर हम बस जरूरी काम में निकलते हैं घर से बाहर, वरना घर से बाहर निकलना नहीं हुआ था हमारा। एक आध दिन तो ऐसा हो गया था मैं घर से बाहर नहीं निकला, घर के अंदर ही हूँ पूरे 2 दिन से। ऐसा हो गया था बीच में एक दिन, मैं कहा फिर चलो यार निकलो, एटलीस्ट बाहर जाके कहते खाली अपना मेल बॉक्स ही चेक करो। तो मैं रात को निकला बाहर। डैडी ऑन कार सीट ड्यूटी। चले बाहर सैरली लेके जाना मैडम ने, सैरली लेके जाना। हाँ निकल सकते हैं बाहर, मौसम अच्छा है, ठंडक नहीं है, हवा भी थोड़ी गर्म सी है और धूप भी तेज नहीं है। मौसम अच्छा तो थोड़ी मैं भी सैर कर ला। हाँ जी मैडम करो, भी करा लिए दोबारा। या बहुत जरूरी सैर करानी है इसकी बाहर ना। हाँ वैसे तो सुती रहती है अपनी बस में, बट जब बाहर तक की हवा लग जाती है। मौसम अलाउ करता है हाँ ना। चलो फिर चलो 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 कर दो इन्हें बाहर। मम्मी नहीं आ रहे? नहीं मम्मी कह रही है तुम लोग जाओ, मैं सुबह हो आई हूँ। चलो इसको उतारिए थले। बहुत कर दी, हिनहिनाती बहुत है घोड़ों की तरह ना। सनी ये देखो लग गए। क्या लग गया? ओ या ओ विंटर इज कमिंग, विंटर इज कमिंग, कमिंग क्या आई गई। विंटर इज हियर। विंटर इज हियर, ये लग गया इसका मतलब विंटर इज हियर। हाँ ये स्नो रिमूवल सफाई वाले। हाँ तो इस तरह शाम के बज रहे हैं 3:30 के आसपास, और यहाँ पार्क में कोई बंदा बरिंदा नहीं, खाली एकदम। आई थिंक बच्चे अभी स्कूल से आए हैं। जब हम वापस आ रहे थे अपने इसके हियरिंग टेस्ट से, हाँ तो सारे बच्चे आ रहे थे स्कूल से वापस। अभी वो खा पी के फिर आएंगे थोड़ी देर में। थोड़ी देर में। हाँ उधर देखो बच्चे आने शुरू हो गए हैं उधर दूर। अपनी ये स्कूल तो नहीं आई ना इसलिए। हाँ अपनी स्कूल से नहीं ना, डॉक्टर से होके आई है, अभी हियरिंग टेस्ट करा के आई है। धीरे धीरे यहाँ हो जाएगी पब्लिक खूब सारी। या क्या नहीं क्या, हल्की सी बारिश भी होनी है पर और देखी जाएगी। है ना बेसनेट दा कवर सारा कुछ। हाँ अंदर तो नहीं जाऊंगा। अंदर जाना तो नहीं चाहिए। बाकी रंग उड़ने शुरू हो गए, हाय फॉल कलर्स। फॉल कलर्स। अरे होगी सर। हाँ हवा बहुत ठंडी हो गई। मेरा सिर दर्द शुरू हो गया। मैं कहूँ भी बेचारी ਨੂੰ बहुत ज्यादा ठंड लग रही होगी। तो यहाँ पे हवा भी आएगी और बहुत ज्यादा हवा भी नहीं आएगी। फ्रेश एयर डाल जाएंगे, फ्रेशनेस आ जाएगी, बट कहते हैं वो बीमार करने वाली ठंडी हवा नहीं आएगी यहाँ पे। हैं वैसे बेसनेट सही चीज है। पहले हम सोच रहे थे कि बेसनेट ले या ना ले, कितनी यूजफुल होगी बाहर घूमने के लिए, बट सही है। वो कार सीट में बेचारे को बैठाओ, उसके बाद लेके जाओ, फिर उसमें मजा नहीं आएगा सैर कराने से, है ना। हाँ ये तो है। हाँ बेसनेट इज गुड। पर सीट में होता है कि बच्चा कितना अनकंफर्टेबल होगा पता बैठा हुआ नहीं, है, मैंने तो खुद बड़ा अनकंफर्टेबल लगता है, बट ये सो जाते हैं बच्चे कार सीट के अंदर। सो आई थिंक इट शुड बी फाइन, बट नॉट फॉर लॉन्ग ड्यूरेशंस। नॉट फॉर लॉन्ग ड्यूरेशन। अभी तो ये महीने की नहीं हुई ना, तो अभी तो ये ज्यादा टाइम कार सीट में जा भी नहीं सकती। या कुछ होता है कि 2 महीने तक या महीने तक, पता नहीं कि एक बहुत लंबे टाइम तक घंटे नहीं से- रखना बस उसमें कार सीट। 2 घंटा नहीं रखते। बट आई गेस जेडू भी ट्रेवल किया था 1 मंथ पे। जेडू तो बहुत ट्रैवल करता है, जेडू तो इज ट्रैवलिंग जेडू। ट्रैवलिंग जेडू। हाँ और ये अभी बस अंदर एंटर किए ही थे और बाहर शुरू हो गई बारिश। ओए होए होए, टाइमिंग बड़ी सही है। उड़ गई। ये बारिश की आवाज सुन के उड़ गई। हाँ जी या
चलो फाइनली समय आया खोलने का इसको। Yeah. हमें तो याद नहीं क्या सामान आया था हमारा, है ना? Yeah. वो तो नीचे गए हम, देखा जाएगा कुछ सामान आया, चलो नहीं ठीक है मुझे लेके पता चलते था, हैं। बट मैं वेट कर रही थी कि इसकी वो फॉल ऑफ हो जाए। हाँ बहुत ड्रामे है ਇਹਦੇ ਚ। कोई नहीं, निकाल के लगाना तो शुरू करो, खोलना तो शुरू करो, पता चले है क्या क्या इसके अंदर। ਪਹਿਲਾਂ तो देखा असेंबल ਕਰਨ ਦਾ ਹੈਗਾ कुछ। उस आराम से जाना, इसमें कोई बड़ी चीज नहीं है। क्या? असेंबल। हाँ IKEA थोड़ी है। हाँ ये देखो पूरी गाइड चाहिए असेंबल करने के लिए। एक कवर है उसका नीचे वाले का। हाँ कवर बिछाओ फिर, चलो 2 कवर है शायद, वेरी गुड। है ना? या चलो एक बिछाओ फटाफट। चलो लेट जाए दिन फिर से। यू स्टार्ट। बेबी मेरे हजे कर नहीं सकती मैं। मैं बहुत Sorry. बड़ा हूँ, मैं घुसूंगा नहीं, सॉरी। C-section। मैं बहुत बड़ा हूँ, मैं घुस नहीं पाऊंगा इसके अंदर। पहले कुड़ी ने बिठाई है बिच, है ना? हो सेटिंग। बट इसमें 2 बच्चे आ जाएंगे। छोटे छोटे तो आ जाएंगे दो। जेडू ते जाएंगे। लड़ाई करेंगे दोनों, जगह बहुत कम है इसमें। ठीक है चलो जी, कर देते टमी टाइम मैडम का। सो जैसे हमने पहले बताया था कि जैसे इसका अभी तक फैमिली डॉक्टर नहीं है कोई, तो मोनार्क क्लिनिक है जो हॉस्पिटल वाले असाइन करते हैं 2 हफ्ते के लिए, कि जॉन्डिस वगैरह चेक करने के लिए, और बाकी रेगुलर कि बच्चे का बर्थ वेट के बाद जो वेट कम होता है वो दोबारा गेन कर लिया या नहीं, ये सब चेक करने के लिए। सो इसका जो जॉन्डिस का टेस्ट हुआ था लास्ट टाइम, तब उन्होंने कहा था कि इसका नीचे आ रहा है। उसके बाद उन्होंने कहा था कि अब आपको हफ्ते बाद कॉल आएगी, क्योंकि इतना कंसर्निंग नहीं है। तो हफ्ते बाद हमें कॉल नहीं आई, तो मैंने उनको दोबारा कॉल किया। वो कहते कि नहीं अभी जॉन्डिस टेस्ट की ज़रूरत नहीं है, तो अभी सिर्फ इसका हम वेट चेक करने के लिए आपको कॉल आएगी। वो भी इन्होंने वेट लिस्ट में हमें डाला था। तो वेट लिस्ट के बाद जैसे ही मैंने कॉल की, शाम को कॉल आ गई कि चलो जी आपकी अपॉइंटमेंट होगी। तो वहाँ गए, उन्होंने अपना चेक कर लिया इसका वेट वगैरह, ठीक है, इतना ज़्यादा बढ़ नहीं रहा जितना बढ़ना चाहिए था, बट स्लोली प्रोग्रेस हो रही है। और जॉन्डिस उन्होंने कहा कि दोबारा नहीं होगा अभी, टेस्ट करने की जरूरत नहीं है क्योंकि तुम्हारा वेट ठीक ठाक बढ़ रहा है। हाँ जॉन्डिस टेस्ट करने की उन्होंने कहा जरूरत नहीं है, क्योंकि वो पिछली बार जो कम आ गया था। सो इनकी थोड़ी सी कंफ्यूजन होगी। मुझे पिछले वाले ने कॉल करके कहा था कि हफ्ते बाद कॉल करेंगे, जॉन्डिस टेस्ट दोबारा होगा। अब वाले कह रहे हैं कि नहीं जरूरत नहीं है जॉन्डिस टेस्ट की। तो उन्होंने कहा कि अब आप ये चिट्ठा ले लो, अब आप अपने फैमिली डॉक्टर के पास जाओ। तो मैंने काफ़ी कॉल की है इसके लिए, डॉक्टर ढूंढने के लिए। हमारा फैमिली डॉक्टर है बट वो अडल्ट डॉक्टर है, वो पेडिट्रिशियन नहीं है। तो मैं चाह रही थी कि स्पेशली बच्चों का डॉक्टर मिले इसे, क्योंकि उनको थोड़ा ना, दीदी भी बता रहे थे कि उनको बच्चों को हैंडल करने का थोड़ा ज़्यादा वो होता है, एक्सपीरियंस होता है, तरीके अच्छे होते हैं। हाँ क्योंकि वो उन्होंने करना ही बच्चों को हैंडल है। बड़े भी कर लेते हैं डॉक्टर, जैसे हमारा फैमिली डॉक्टर भी कर लेता है, बट उनको इतना ज़्यादा एवरीडे प्रैक्टिस नहीं होती छोटे बच्चों को इतने छोटे को डील करने की। तो मैं कॉल करी, फॉर्चुनेटली एक बंदी ले रही थी न्यू पेशेंट। तो वहाँ मैंने अब कॉल करके कहा कि मेरी रजिस्टर कर दो बेबी को। तो वो उन्होंने रजिस्टर कर दिया। तो अब वो कह रहे हैं कि फॉर्म फिल कर दो और वो कॉल करेंगे जब भी उनके पास अवेलेबिलिटी होगी। तो अभी मुझे कॉल आ जाए तो फिर उनके पास हम साइन अप कर लेंगे, और वही फिर सारा फॉलो अप करेगा, वेट वगैरह का, जॉन्डिस का, एवरी। और आगे वैक्सीनेशन वगैरह जो देनी है वो सब वही बताएंगे। हाँ वैक्सीनेशन भी शायद वही बताएं, मुझे लगता है। चलो जी, फर्स्ट ट्रिप टू गुरुद्वारा साहिब बेबी की। अब आए थे जब हमें कॉल नहीं आई थी। हाँ इससे बस हॉस्टल से कॉल से बस कुछ दिन पहले ही आए थे हम, है 1-2 दिन पहले, और अब आ रहे हैं। चलो जी, मत्था टेकिए फिर टिकवाइए।
वही हैलोवीन आने वाला है अब ना। जब भी हैलोवीन नजदीक आना शुरू होता है ना, तो सारे जितने भी वॉलमार्ट, फिश वगैरह सब ना, जो छोटी मोटी ट्रॉफियों के बड़े बड़े पैकेट हैं, थोड़े सेल पे होते हैं। तो अब बच्चे तो आते हैं लेने के लिए, तो हमने कहा एक आध डब्बे डब्बे उठा लें, कोई निराश हो गया ना जाए हमारे घर से, है ना। हाँ, इस बार तो स्पेशल है ना, इस बार तो स्पेशल है दिवाली और हैलोवीन। या कुछ नाइस चिप्स का पैकेट 32 डब्बे हैं इसके अंदर। स्पाइडरमैन सारे ना बड़े बच्चों के लिए है, अपने अपने वाला साइज के नहीं है। ओहो, छोटे बच्चों को कौन पहनाता होगा? वो फिर उधर जाना पड़ेगा, महीने की भी नहीं होगी। साथ वाली दुकान में आना पड़ेगा, स्पिरिट हैलोवीन पे वहाँ मिलेंगे। वहाँ मिलना चाहिए यार। देखे थे। सेंड्रा कहीं, हाँ देख के आई यहीं पे। ये यहाँ सारे बड़े बड़े बच्चों के हैं। वो मास्क लगा यार, ये वाला जोकर मास्क। अगले साल ना तू जाएगा ना, जब इसको लेके अगले साल इतनी बड़ी हो जाएगी कि इसको मैं लेके जाऊंगा ट्रिक और ट्रीट के लिए। साल के बच्चे को ले जाएगा, अच्छा पकड़ के हाथ में। अच्छा, फिर ये पहन के जाऊंगा, कैंडीज ले ली ना, तब ये खुद ये वाले पहन के जाया करूंगा। हाँ। ओके, ठीक है। या और पीछे ही लगे हैं गुब्बारे शुब्बारे ना, बढ़िया। ये नहीं डेकोरेशन करनी है इस बार हमने दिवाली की, दिवाली डेकोरेशन करनी है, तो यस। इस बार ये डेकोरेशन। मैं तो क्या तो आता यार, वो उठा लेते कॉस्को से, कंकाल उठा लेते, उसके हाथ में दिया पकड़ा देंगे, दोनों मिक्स हो जाएंगी। ये पंपकिन इसके अंदर दिया रख दिया, ओ हाँ, ये दिस इज गुड आइडिया। ऐसे कर लेते हैं। उसके अंदर दिए रख दो। हाँ, दिए रख के जला दो इनके अंदर। जल्दी तो दिए ही हैं इनमें, वैसे देखा जाए तो। त्योहार होते हैं यहाँ पे, हाँ, एक्साइटमेंट से मनाते हैं। ये हो गया, क्रिसमस होगी बस। और क्या। बाकी तो कब आते हैं कब जाते हैं पता नहीं चलता। वो कंकाल्स दिवाली की भी थे, हमने पिछली बार देखे थे ना। हाँ, लगे हुए थे, अभी भी होंगे शायद। आज हम खाएंगे काले चने विद रोटी। मम्मी बना के चले गए हैं और मम्मी को तब तक हमने ड्यूटी लगाई है, बेबी को संभाल रहे हैं मम्मी, और तब तक हम लोग खाना निपटा रहे जल्दी जल्दी, इससे पहले कि जल्दी कॉल आ जाए, उसका बुलावा आ जाए, पता नहीं कब डायपर चाहिए या भूख की कॉल आ जाए, कोई पता नहीं है। तब तक खाना निपटा ले, बट कोई ना घर के में साथ होना चाहिए। हमने अभी तक ये रियलाइज़ कर लिया है, बहुत ज़्यादा हेल्प हो जाती है। मतलब किसी भी आई है बस नहीं, ओके हाँ, मतलब कुछ भी अगर हमें थोड़ी अगर नींद पूरी करनी है तो मम्मी को दे देते हैं कि थोड़ा टाइम पकड़ लो आप, या फिर हमने मेरे डॉक्टर के पास जाना हो तो फिर मम्मी घर पे संभाल लेते हैं, खाने पीने का सारा मम्मी देख लेते हैं। बट मतलब हम दोनों अकेले होते तो बहुत मुश्किल होता, बहुत मुश्किल, ज़्यादा मुश्किल है, बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है। स्पेशली मेरी सी सेक्शन के बाद तो मतलब मेरी रिकवरी तो स्लो है, बहुत ज़्यादा स्लो है, और स्टार्टिंग में 2-3 हफ्ते तो बिल्कुल ही बेड पे ही थी। अब तो फिर भी सही हो गया है। तो उस टाइम में सनी अकेले मुझे संभालता, उसे संभालता, खाने का करता, कैसे होता। सो फैमिली होनी चाहिए साथ में, है ना। चढ़ गई। आप ही नटे थे नहीं इतने बैठ जाओ, इन्हें झूठे दे दो नाल। हाँ, इस पे रॉकेट चेयर बैठ जाओ, इसको सो जाती है। सारा दिन हो नहीं हो सुती है तो हूँ जागना है। चल मैडम बैठ जा। तो फाइनली यस, थोड़ा सोई तो हम लगा टीवी पे देखें कुछ। टीवी पे कहते हैं सजेशन में महाभारत में ये लगा लेते हैं थोड़ा सा, बस थोड़ी देर ये देखते हैं, उसके बाद फिर फाइनली वीडियो एडिट करके सो जाएंगे और रात को फिर जागेंगे। पर अभी सोएंगे तब अगर ये सोने देगी, फिलहाल तो देखो कब तक सोती है। बाकी करते हैं वीडियो पे समाप्त, मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय फ्रॉम 917।